बच्चे और बड़े प्रेम से खाएंगे। आज हम आपको ये दिखाएंगे। चलिए आइए चलते हैं और देखते हैं हमारा चैनल जिसका नाम है मिनी किचन मील। अब आप ले लीजिए एक प्लेट और इसमें ऐड करिए थोड़ा मैदा, जितनी आपको पूड़ियाँ बनानी है उसके अकॉर्डिंग। अब आपको क्या करना है, आपको लेनी है मसालदानी आपकी और इसमें से आपको निकालना है मसाले। सबसे पहले हम लोग निकालेंगे नमक। सबसे पहले आपको नमक ऐड करना है स्वाद अनुसार। इसके बाद आपको ऐड करनी है हल्दी, जितनी नॉर्मल आपको ज़रूरत पड़ती है उतनी ही। मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, मैंने हमारे अकॉर्डिंग ऐड करी है, आप भी अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको लेनी है कूटनी जैसे ही आप लेंगे आपको लेनी है मिर्ची लेने के बाद आपको इसको छोटे छोटे पीसेस में काट लेना है, जैसे हम आपको यहाँ पे काट के दिखा रहे हैं। अब हमने लिया है अदरक और लहसुन। अदरक के हम लोग छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। अदरक, लहसुन और मिर्च तीनों को ही मिलाकर कूटनी में डाल देना है और इसको कूटना है, जैसे कि हम लोग आपको यहाँ पे कूट के दिखा रहे हैं। अब आप ले लीजिए थोड़ी सी लौंग को भी आप डाल लीजिए कूटनी में। इसको भी थोड़ा सा कूट लें। उसके बाद आप मिला लें इसको, जैसे मैंने आपको यहाँ पे मिला के दिखाया है, हमारे मैदे में। अब आप ऐड कर लीजिए गोला, जैसे कि हम लोग आपको यहाँ पे करके दिखा रहे हैं। लीजिए थोड़ा धनिया, इसी में आप डाल दीजिए गोला जो आपने ग्राइंड किया है थोड़ा सा। अब आपको इसमें थोड़ा पानी मिलाकर गूंद लेना है, जैसे हम लोग आपको यहाँ पे गूंद के दिखा रहे हैं। अब आपको लेनी है एक कढ़ाई और कढ़ाई में ऐड करना है आपको तेल और घी, कुछ भी, जैसे कि हम लोग आपको यहाँ पे ऐड करके दिखा रहे हैं।